हेलो फ्रेंड, वेलकम अगेन। आज हम लोग हड़प्पा सभ्यता से संबंधित स्थान व नदियों को याद करने की ट्रिक को देखेंगे। इसकी ट्रिक है, लोभी मौसी हरा कंघा लेकर रमा के घर रोज या रोज बस से जाती है। एक बार और देखते हैं। लोभी मौसी हरा कंघा लेकर रमा के घर रोज या रोज बस से जाती है। इसमें लेकर के घर और से जाती है साइलेंट होगा। अभी ये स्थल दिया हुआ है और ये नदी है। लोभी के लो से लोथल, बी से भोगवा नदी, लोथल गुजरात में स्थित है। मौसी के मौ से मोहनजोदड़ो, सी से सिंधु नदी और ये पाकिस्तान में स्थित है। हरा के हा से हड़प्पा, रा से रावी नदी और ये पाकिस्तान में स्थित है। कंघा के का से कालीबंगन, घा से घग्गर, ये राजस्थान में स्थित है। रमा के रा से रंगपुर, मा से मादिर और ये गुजरात में स्थित है। रोस के रो से रोपण, सा से सतलज नदी, ये पंजाब में स्थित है। बस के बा से बनमाली, सा से सरस्वती और ये हरियाणा में स्थित है। दोस्तों, आई होप ये ट्रिक आपको समझ में आई होगी। अगर ये ट्रिक अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और शेयर भी कीजिए। आज का टॉपिक यहीं ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक बहुत जल्द आपको वीडियो के माध्यम से समझाऊंगा। तब तक के लिए दोस्तों, थैंक यू।